Hello friends, today I am going to discuss about innovation in the financial instrument. This is part number 2. Part number 1 is already discussed by me. You can check the link in the description box. In this previous video, I discuss about the traditional modes. In this, we discuss about the innovative modes. Here, let us start with the topic. When we discuss about the innovative instruments यानी कि नए instruments market में आए, जो हमने पहले video मैंने बनाई थी उसके अंदर I have taken all the traditional mode. जब हम traditional mode या financial instruments की बात करते हैं, पहले तो ये बात clear होनी चाहिए कि financial instruments क्या होते हैं, जो financial institutions issue करते हैं market में money को raise करने के लिए. तो financial institutions की जब हम बात करते हैं, तो traditional way में जब हम बात करेंगे, हम बात करेंगे कि हमने पहले भी बात की थी, जो last video में मैंने discuss किया है, उसको आप पहले देख सकते हो, so that you clear with the concept. पहले हम बात करेंगे equity की, ठीक है, जो हम traditional की बात कर रहे हैं, फिर हम preference की बात करते थे, फिर हम debenture की बात करते थे. लेकिन slowly and gradually क्या हुआ, नए नए customers की awareness के कारण वहाँ पे नए instruments की demand start हुई, तो वहाँ पे innovative instrument capital market ने issue कर दिए. तो why there is a need of the new financial instrument, क्यों हमें नए financial institute की वहाँ पे need महसूस हुई? तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि decline in the interest rate. When we discuss about the interest rate of various instruments in the market, whether equity, preference and debenture, तो slowly and gradually the interest rate is going down in the market, and that's why there is a need to boost up the economy with the help of boost of the interest rate. तो वहाँ पर ज़रूरत हुई कि हमें नए financial instruments लेके आने चाहिए, so that there is a grown up of the market also. Second is to boost up the investment environment. जब हम investment environment की बात करते हैं, तो we discuss about the various kind of investors in the market. Some of the investor who always want to take the risk, some of the investor who don't want to take the risk from the market. तो risk averse investors भी वहाँ पर मिलेंगे, risk taking investors भी वहाँ पर रहेंगे. तो जो investment environment है, इसको boost up करने के लिए we need a new instruments in the market according to the taste as well as the preference of the customer. Next, a capital market is a source of financial या finance. जो कैपिटल मार्केट है वो सोर्स ऑफ फाइनेंस है इकोनॉमी के लिए. तो वहाँ पे एक नीड महसूस हुई कि हमें कैपिटल मार्केट को बूस्टअप करना है, देन वी हैव टू इंट्रोड्यूस द न्यू इंस्ट्रूमेंट इन द मार्केट, सो दैट गिव सम फ्लेक्सिबिलिटी इन द माइंड ऑफ द कस्टमर रिगार्डिंग द इन्वेस्टमेंट. नेक्स्ट है स्कैम. जब हम ट्रेडिशनल मोड की बात करेंगे, तो वहाँ पर बहुत सारे स्कैंडल्स होने स्टार्ट हो गए थे मार्केट के अंदर, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी इतनी नहीं थी. तो वहाँ पर नीड हुआ कि हमें नए फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट लेके आने चाहिए, अलग अलग मेच्योरिटी के साथ लेके आने चाहिए, अलग अलग कस्टमर का क्लासेस के अकॉर्डिंग वी हैव टू इंट्रोड्यूस the new instrument, and that's why कि scandals और scams कम हो जाए market के और maturity period. अब अगर हम equity, preference या debenture की बात करेंगे, तो उसमें जो हम maturity period की बात करते थे, तो वो long ही रहता था, उसमें हम short period of time की बात नहीं करते थे. लेकिन when we discuss about the new financial instrument, तो इन्होंने कहा कि वहाँ हमें ऐसे financial instrument लेके आने चाहिए, उनका maturity period भी थोड़ा सा flexible हो, so that according to the convenience of the investor, they invest in the market, and that's why we need the new financial instruments in the market. Let's have a discussion of all the instruments. Here I am taking the instrument, 10 instruments are here, new financial, innovative financial instruments are here. First one is global depository receipt. देखो, जब हम GDR की बात करेंगे, ये already मैंने starting के videos में भी discuss किया है GDR, और हम लोग बात कर सकते हैं ADR की बात करेंगे, अभी detail में बात करेंगे one to one हर point के ऊपर. Next है zero coupon debenture, मैंने यहाँ पे लिया है, deep discount bond लिया है, infrastructure, floating, म्युनिसिपल बॉन्ड्स लिए हैं, रेगुलर इनकम बॉन्ड, रिटायरमेंट बॉन्ड एंड ग्रोथ बॉन्ड, लाइक दीज आर द इंस्ट्रूमेंट आर द पार्ट ऑफ न्यू फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स और इनोवेटिव फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, वी कैन से दैट. तो लेट अस स्टार्ट वन बाय वन टू डिस्कस अबाउट दीज इंस्ट्रूमेंट. जब हम GDR की बात करते हैं, GDR क्या हो गया, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट हो गया, यानी कि जब हम GDR की बात करते हैं, तो हम ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट, जो इसका एब्रिवेशन है, वो क्लियर हो गया. GDR क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है. मैं पहले आपको लेमन में बताने की कोशिश करती हूँ, सो दैट यू आर क्लियर विद द कंसेप्ट. GDR क्या हो गया, ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट हो गया. इसके अंदर क्या है कि जो भी इंडियन कंपनीज, ठीक है, जो भी इंडियन कंपनीज बाहर एक्सपोजर चाहती हैं, बियॉन्ड द बाउंड्रीज, यानी कि फॉरेन में एक्सपोजर चाहती हैं, वो अपने शेयर इशू करती हैं मार्केट के अंदर, और वहाँ पे ग्लोबल जो इन्वेस्टर्स हैं उन कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं. तो उन जो जिसने हमारी कंपनी में पैसा लगाया, तो उन्हें जो रिसिप्ट मिलेगी, उसे हम ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट कह रहे हैं, यानी कि हम पूरे वर्ल्ड की बात कर रहे हैं. लेकिन अगर इंडियन कंपनी अपने शेयर मार्केट में, वर्ल्ड में कहीं भी सेल करती हैं, देन द इन्वेस्टर गेट द ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट. आई थिंक मीनिंग क्लियर हो गया होगा. नाउ वी स्टार्ट लाइन बाय लाइन.
GDR आर द इंस्ट्रूमेंट विच आर इशू बाय द ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक, यानी कि जो फॉरेन के डिपॉजिटरी बैंक है वो इशू करते हैं, और वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंट इक्विटी शेयर ऑफ इंडियन कंपनीज, यानी कि इंडियन कंपनीज के इक्विटी शेयर को वो वहाँ पे रिप्रेजेंट करती हैं। दिस इज़ मैथड थ्रू विच इंडियन कंपनी एक्सेस ग्लोबल मार्केट, ये एक ऐसा मैथड है जिसके थ्रू इंडियन कंपनी ग्लोबल मार्केट में भी एक्सेस कर सकती हैं, वहाँ पे जा सकती हैं, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट लोग कर सकते हैं इन कंपनीज़ में। एंड इंडियन कंपनी विच वॉन्ट इट्स सिक्योरिटी टू बी ब्रॉट एंड सोल्ड इन द इंटरनेशनल मार्केट, ठीक है, जो भी इंडियन कंपनी चाहती है कि उसके जो शेयर्स हैं, सिक्योरिटीज़ हैं, वो बाइंग एंड सेलिंग हो, कहाँ हो, इंडियन इंटरनेशनल मार्केट में हो, अप्रोचेज एन ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक, वो किसको अप्रोच करेगी, जो फॉरन में डिपॉजिटरी बैंक है उसको अप्रोच करेगी, विच इशू सिक्योरिटी डिपॉजिटरी रिसिप्ट, वो क्या करेगा, वो उसको डिपॉजिटरी रिसिप्ट इशू करेगा जो भी परचेज कर रहा है शेयर, टू परचेजर ऑफ दिस सिक्योरिटीज इन द फॉरेन कंट्रीज इन द फॉरेन करेंसी। यानी कि देखो अब इसमें क्या कहा कि इंडियन कंपनीज हैं एंड द कंपनी वांट टू सेल द सिक्योरिटी इन द मार्केट, बाइंग एंड सेलिंग इज देयर, सेल द सिक्योरिटी इन द मार्केट, एंड हु एवर हु इज गोइंग टू परचेज द शेयर ऑफ दैट इंडियन कंपनी इन ऑल वर्ल्ड, द पर्सन इज गेटिंग ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट, ठीक है। तो इसमें जो फॉरेन का डिपॉजिटरी बैंक है वो उनकी हेल्प करता है, और इसमें क्या हो गया, तो हम फॉरेन करेंसी में ही उसे बाइंग एंड सेलिंग करेंगे, तो सबसे बड़ी बात होगी कि करेंसी का एक्सपोजर नहीं होगा। देखो जब हम एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाते हैं तो करेंसी रेट्स वहाँ पर चेंज हो जाते हैं, ठीक है, तो अगर हम उसी कंट्री में शेयर खरीद रहे हैं, उसी कंट्री में हम उसे सेल कर रहे हैं, सेम करेंसी में डील कर रहे हैं, तो जो करेंसी का रिस्क है ऊपर नीचे होने का, जैसे हम कहते हैं कि एक डॉलर के बदले मुझे इतने रुपए मिल गए, ठीक है, दैट इज़ नॉट अ स्टेबल, दैट इज़ अ फ्लेक्सिबल वन, एवरी टाइम एवरी थिंग इज चेंज इन द मार्केट, तो रेट्स हमारे चेंज होते रहते हैं, एवरी सेकेंड द रेट्स आर गोइंग टू चेंज, तो वहाँ पे क्या होगा, अगर हम उसी कंट्री की बात करेंगे तो हमें वहाँ पे करेंसी का एक्सपोजर नहीं होगा, हमारा रिस्क वहाँ पे कम हो गया। नाउ वी डिस्कस अबाउट द मैरिट्स ऑफ GDR, वट आर द मैरिट्स, वट आर द एडवांटेज ऑफ द GDR। सबसे पहले है शेयर प्राइस ऑफ द कंपनी स्टेबल बिकॉज ऑफ वाइडनिंग ऑफ द कंपनी। जब हम कहते हैं कि कंपनी बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन कर रही है तो कंपनी का शेयर प्राइस वहाँ स्टेबल रहेगा, ज़्यादा फ्लक्चुएशन कंपनी के प्राइस के अंदर नहीं होंगे, क्योंकि उसकी डिमांड एंड सप्लाई मार्केट के अंदर प्रॉपर वहाँ पर हो रही है, तो ज़्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं होंगी मार्केट के अंदर। इमेज, रेपुटेशन ऑफ द कंपनी बनेगी, अगर आप इंडिया में भी और बाहर भी अपने शेयर्स को सेल कर रहे हो और इन्वेस्टर्स हैं आपके पास, तो क्या होगा, अल्टीमेटली वहाँ पे आपकी रेपुटेशन इंक्रीज़ हो जाएगी कंपनी की। नॉट एनी फॉरेन एक्सचेंज रिस्क, हमने अभी डिस्कस किया था कि जिस करेंसी में वो लोग, जिस कंट्री में वो रह रहे हैं उसी करेंसी में वो लोग डील करेंगे, जिसने भी वो शेयर परचेज किए कंपनी के, तो फॉरेन एक्सचेंज रिस्क वहाँ पे हमारा अवॉइड हो गया, वहाँ पे ज़ीरो हो गया। नेक्स्ट इज़ मोबिलाइज द फंड फ्रॉम अब्रॉड, इससे क्या होगा, फॉरनर्स हमारी इंडियन कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वहाँ से फंड्स हमारे इंडिया के अंदर आ रहे हैं। अब्रॉड मीन्स फॉरन, इंटरनेशनल डाइवर्सिफिकेशन, अब क्या हुआ, अलग अलग कंट्रीज, यानी कि मैंने कहा आई एम द इंडियन कंट्री, ठीक है, इसके अंदर जो मेरी कंपनी है, इंडियन कंपनी है जो, उसके अंदर बहुत सारी कंट्रीज़ के लोग पैसा लगा रहे हैं, लाइक USA से लगा दिया, UK से लगा दिया, ऑस्ट्रेलिया से लगा दिया, कनाडा से लगा दिया, मॉरिशस से लगा दिया, सिंगापुर से लगा दिया, लोग इस कंपनी में पैसा लगा रहे हैं। अब क्या हुआ कि डाइवर्सिफिकेशन हो गया वहाँ पे, काफ़ी सारी कंट्रीज़, काफ़ी सारी करेंसीज, तो वहाँ पे डाइवर्सिफिकेशन हो गया, तो रिस्क हमारा वहाँ पे बहुत कम हो जाएगा। लिक्विडिटी, ये सबसे इम्पॉर्टेंट रहता है, जब भी हम कहीं पैसे को इन्वेस्ट करेंगे तो माइंड हम लेके चलते हैं कि देयर मस्ट बी अ लिक्विडिटी, ठीक है, इन दैट पर्टिकुलर सिक्योरिटी, जब हम चाहें उसे कैश में कन्वर्ट कर लें, तो GDR में ये पॉसिबल है, यू कैन सेल द शेयर ऑफ द कंपनी एनी टाइम, तो लिक्विडिटी इज़ पॉसिबल विद द हेल्प ऑफ GDR। एंड लास्ट अट्रैक्ट द फॉरेन इन्वेस्टर बिकॉज दे ऑफर द ग्रेट रिटर्न। अब इसमें क्या होगा, वही बात होगी कि हम फॉरेन से पैसा लेके आ रहे हैं, तो इसमें क्या हो गया कि हम फॉरेन इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करते हैं सो दैट वी गेट अ ग्रेटर रिटर्न, क्योंकि हमने डाइवर्सिफिकेशन की बात कर ली, अलग अलग कंट्रीज पैसा लगाती है, जितने लोग यहाँ पे आएंगे फॉरेनर उतना ज़्यादा हमें, जितनी ज़्यादा डिमांड बढ़ेगी उतना ज़्यादा शेयर का प्राइस भी वहाँ पे बढ़ेगा, तो ग्रेटर रिटर्न इज देयर इन द मार्केट। नेक्स्ट वन, नाउ आई थिंक यू आर क्लियर विद दिस कंसेप्ट GDR, दिस इज द फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट। नाउ द सेकेंड वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द ADRs। ADR इज क्वाइट सिंपल, सेम एज अ GDR, लेकिन अगर ADR की हम बात करेंगे, वी टॉक अबाउट द USA स्टॉक मार्केट, यानी कि यहाँ पे पूरे वर्ल्ड की बात नहीं हो रही, अगर कोई भी इंडियन कंपनी अमेरिका में जाके अपने शेयर को सेल करती है और समवन फ्रॉम द अमेरिका परचेज द शेयर ऑफ योर कंपनी, द पर्सन इज गेटिंग अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट, ठीक है, उसमें भी अमेरिकन डिपॉजिटरी बैंक वहाँ पे हेल्प करेगा। तो स्टार्ट करते हैं ADR।
इट इज़ अ इंस्ट्रूमेंट ट्रेडेड इन US स्टॉक एक्सचेंज. ये US स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ट्रेड होगी. दीज आर इशू अगेंस्ट द सिक्योरिटी ऑफ इंडियन कंपनीज. जो इंडियन कंपनीज हैं, यानी कि इंडिया की कंपनी है, वो फॉरेन में जाके अपने शेयर इशू कर लिए स्पेसिफिकली इन US स्टॉक एक्सचेंज थ्रू एन अमेरिकन डिपॉजिटरी बैंक. अब उसमें तो डिपॉजिटरी बैंक ग्लोबल डिपॉजिटरी बैंक था जो उस पर्टिकुलर कंट्री का होगा. इसमें हम अमेरिका की बात कर रहे हैं क्योंकि अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं. इट इज़ अ मेथड थ्रू विच सिक्योरिटी ऑफ इंडियन कंपनीज. ये क्या मेथड है जो इंडियन कंपनीज की सिक्योरिटी को ब्रॉट एंड सोल्ड इन USA. सिर्फ USA के अंदर बाइंग एंड सेलिंग होती है. इंडियन कंपनी है वो US स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड करती है और इंडियन कंपनी के शेयर वहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग होते हैं विद द हेल्प ऑफ अमेरिकन डिपॉजिटरी बैंक. तो वहाँ पे क्या होगा, द प्राइजेज आर एक्सप्रेस इन US डॉलर. तो वहाँ पे हम एक ही करेंसी की बात करेंगे, US डॉलर की बात करेंगे. तो जो भी पर्सन वहाँ पे इंडियन कंपनी के शेयर अमेरिका में खरीदता है, द पर्सन इज गेटिंग अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट. आई होप यू क्लियर विद द कंसेप्ट. Now, there is some important thing related to ADR and GDR. ADR and GDRs are an excellent mean of investment for NRIs and foreign nationals wanting to invest in India. यानी कि जो लोग बाहर से नॉन रेजिडेंट्स हैं, फॉरन नेशनल्स हैं, वो हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, दिस इज़ अ बेटर वे टू इन्वेस्ट इन आर कंट्री. बाय बाइंग दिस दे कैन इन्वेस्ट डायरेक्टली इन इंडियन कंपनीज विदाउट गोइंग थ्रू द हैजल ऑफ द अंडरस्टैंडिंग द रूल्स एंड वर्किंग ऑफ इंडियन फाइनेंशियल मार्केट. अब इसमें क्या हो गया, अब आपकी कंपनी है वो अपने शेयर इशू करती है मार्केट के अंदर, ठीक है, इसको ए पर्सन ने खरीद लिया, बी ने खरीद लिया, तो यहाँ पे इनको और कुछ नहीं करना है, उनको अपना डीमैट अकाउंट ओपन कराना है, लेकिन परचेज द शेयर ऑफ द कंपनी. तो यहाँ पे कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, कोई रूल्स रेगुलेशन की प्रॉब्लम नहीं हो रही, तो डायरेक्टली मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं. ADR and GDR are traded like any other stock. NRIs and foreigners can buy these using their regular equity trading account. मैंने अभी बात की, जो डीमेट अकाउंट है, जो उनका इक्विटी ट्रेडिंग अकाउंट है, उसे ईजिली वो लोग वहाँ से परचेज कर सकते हैं. अब जो इंडियन कंपनी है, HDFC की बात करेंगे, ICICI की बात करेंगे, इशू बहुत ADR and GDR. काफ़ी कंपनीज हैं इंडियन मार्केट में जो ADR and GDR वहाँ पर इशू करती हैं. अब नेक्स्ट आ जाता है जीरो कूपन डिवेंचर. जीरो कूपन डिवेंचर नाम से ही पता चलता है कि कूपन की जब हम बात करेंगे, वी आर टॉकिंग अबाउट द इंटरेस्ट रेट. यानी कि जीरो कूपन डिवेंचर, यानी कि हमें वहाँ पे इंटरेस्ट रेट नहीं मिल रहा है. तो इस तरह के भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं मार्केट के अंदर. अब क्या कहता है ये इंस्ट्रूमेंट, जीरो कूपन बॉन्ड इज़ अ डेट सिक्योरिटी. ये एक डेट सिक्योरिटी, दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द इंस्ट्रूमेंट. हमने अभी GDR डिस्कस किया, ADR डिस्कस किया, दिस इज़ थर्ड नंबर पे है ये. तो डेट सिक्योरिटी इंस्ट्रूमेंट है दैट डजंट पे इंटरेस्ट, यानी कि जो इंटरेस्ट पे नहीं करता है. जीरो कूपन बॉन्ड ट्रेडिड, अब आपको हो गया कि जब इंटरेस्ट ही पे नहीं करता, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ दिस इंस्ट्रूमेंट, ठीक है. अब इसको डिटेल में करते हैं. जीरो कूपन बॉन्ड्स ट्रेडिड एट डीप डिस्काउंट ऑफरिंग फुल फेस वैल्यू प्रॉफिट एट द मैच्योरिटी, ठीक है. अब इसमें ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है, द डिफरेंस बिटवीन द परचेज प्राइस, जिस पे हमने परचेज किया इस बॉन्ड को, डिवेंचर को, एंड द पार वैल्यू इंडिकेटर द इन्वेस्टमेंट रिटर्न. यानी कि जिस वैल्यू पे हमने इसे ख़रीदा और जो एक्चुअल में हमें मैच्योरिटी में मिली, उन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो हमारा प्रॉफिट होगा, ठीक है. अब मैं इसका एग्जांपल आपसे शेयर करती हूँ. जैसे एक एज्यूम कर लेते हैं कि आज मैंने 100 रुपीज़ का कोई बॉन्ड परचेज़ किया, ठीक है, और वो मेरा एक महीने के बाद मुझे 110 रुपये उसमें उन्होंने दे दिए, ठीक है. अब मैंने 100 रुपीज़ का वहाँ पे परचेज़ किया जो मेरा परचेज़ प्राइस है जीरो कूपन बॉन्ड का, ठीक है, एंड द पार वैल्यू, जब मैंने उसको सेल, मेरी मैच्योरिटी पे उसकी जो वैल्यू थी, लेकिन जो बॉन्ड मुझे मिला उस पर 110 लिखा हुआ है, आज मैंने 100 रुपये उसके लिए पेमेंट करा है, तो मैच्योरिटी पे 110 मुझे जो फेस वैल्यू थी वो वहाँ पे मिल गई. यानी कि मुझे वहाँ पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिला, लेकिन रेज अमाउंट मुझे वहाँ पे मिल गया. लेट अस डिस्कस विद द हेल्प ऑफ वन एग्जांपल. लिसन केयरफुली टू दिस. द पार एंड फेस वैल्यू ऑफ द कॉर्पोरेट बॉन्ड इज टिपिकली स्टेटेड एज $1,000, ठीक है. इफ़ अ कॉर्पोरेट बॉन्ड इज इशू एट अ डिस्काउंट, दिस मीन्स इन्वेस्टर कैन परचेज द बॉन्ड बिलो इट्स पार वैल्यू. यानी कि इन्वेस्टर उसकी पार वैल्यू से नीचे खरीदेगा उसे, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल, एन इन्वेस्टर हु परचेज अ बॉन्ड एट अ डिस्काउंट ऑफ ₹920, ठीक है, उसका जो बॉन्ड है उसने परचेज किया 920 का, विल रिसीव $1,000, ठीक है.
आफ्टर वन मंथ आफ्टर फोर नाइट द जो हमें यहाँ प्रॉफिट हुआ वो $80 का प्रॉफिट हो गया. कूपन पेमेंट रिसीव ऑन द बॉन्ड इज द इन्वेस्टर अर्निंग और रिटर्न ऑफ होल्डिंग द बॉन्ड. यानी कि आज मैंने $920 लगाए और मुझे आफ्टर वन मंथ आई एम गेटिंग $1000. तो यहाँ पे मुझे जो $80 का प्रॉफिट हो गया यानी कि हमने मेच्योरिटी पे आपको इतना मिलेगा. इस तरह के भी इंस्ट्रूमेंट है मार्केट के अंदर, तो हम इसे बोलते हैं जीरो कूपन डिवेंचर और बॉन्ड. अब अगला आ जाता है डीप डिस्काउंट बॉन्ड. दिस इज़ फोर्थ वन. डीप डिस्काउंट बॉन्ड ऑलमोस्ट उसी का एक तरह से ब्रदर है डीप डिस्काउंट जीरो कूपन बॉन्ड का. इसमें क्या है, हमें ज़्यादा इंटरेस्ट ज़्यादा मेच्योरिटी पे ज़्यादा पैसा मिलेगा, लेकिन इसमें जो मेच्योरिटी पीरियड होगा दैट इज़ क्वाइट लॉन्ग. यहाँ पे लॉन्ग मेच्योरिटी की हम बात करेंगे. ये नहीं कि हमने वन मंथ वन ईयर की बात कर ली, वी आर टॉकिंग अबाउट अ लॉन्ग मोर देन वन ईयर मोर देन फाइव ईयर की हम यहाँ पे बात करेंगे. लेट अस डिस्कस दिस इंस्ट्रूमेंट हियर. A bond that sell a significant discount from par value has no coupon rate. इसमें भी कोई coupon rate नहीं मिलेगा, जो low interest rate हमें मिलेगा. Coupon means interest rate. Then the prevailing rate of fixed income security with a similar risk profile. यानी कि अगर हम दूसरी security देखें जो fixed income हमें मिल रही है या similar risk वहाँ मिल रहा है, उससे हमें कम मिलेगा, कम interest मिलेगा या नहीं interest मिलेगा अगर हम interest की बात करें. They are designed to meet the long term fund requirement of the issuer. यानी कि जो इन deep discount bond को issue करेगा उसकी लॉन्ग टर्म रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए वो ये कर रहे हैं, यानी कि लॉन्ग टर्म के लिए उसे कैपिटल वहाँ चाहिए. एंड द इन्वेस्टर हु आर नॉट लुकिंग फॉर इमीडिएट रिटर्न, जिसको इमीडिएट रिटर्न नहीं चाहिए, कैन बी सोल्ड विद अ लॉन्ग मेच्योरिटी ऑफ 25 to 30 ईयर. यानी कि एक कंपनी है इशूअर जो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है, उसको इशू करने हैं, कंपनी को इशू करने हैं शेयर मार्केट के अंदर, ठीक है. तो जो इन्वेस्टर है जो इसमें पैसा लगे, कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए मनी उसको चाहिए और इन्वेस्टर को भी लॉन्ग टर्म के लिए रिटर्न चाहिए, जैसे 25 से 30 साल के हम बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे हमें डीप डिस्काउंट बॉन्ड की हम बात कर सकते हैं. अब इसका एग्जाम्पल देखो, ठीक है. अगर मैं कहती हूँ IDBI डीप डिस्काउंट बॉन्ड ₹4.1 लाख पेएबल आफ्टर 25 ईयर्स, ठीक है, तो उसने आज डिस्काउंट प्राइस पर ₹2700 का बेच दिया. यानी कि ₹2700 में कंपनी इन्वेस्टर्स को दे रही है बॉन्ड और ये कह रहे हैं कि 25 साल के बाद आपको ₹2700 के ₹1 लाख मिल जाएंगे, उसके बाद आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करनी है. अगर हम इस तरह के बॉन्ड की बात करेंगे तो दिस इज़ नोन एज द डीप डिस्काउंट बॉन्ड. नेक्स्ट वन इज इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड. इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड क्या कहता है, आर इन्वेस्टेड इन. अगर इंफ्रास्ट्रक्चर का हम वैसे भी पता करेंगे तो वी लाइक इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या आया, ट्रांसपोर्टेशन की हम बात करेंगे, ब्रिज की बात करेंगे, जो भी गवर्नमेंट वहाँ पे ऑथराइज है चीज़ों को लेके उसकी बात करेंगे. तो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड्स जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके लिए भी गवर्नमेंट ने क्या किया, अभी उसमें भी हमें पैसा चाहिए, रेज करनी है मनी, तो उन्होंने बॉन्ड्स इशू कर दिए, ठीक है. अगर वो बॉन्ड्स इशू कर रही है तो वहाँ पे क्या हो गया, उसका नाम इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड हो गया. तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड में हमें टैक्स सेविंग भी वहाँ पे मिल जाता है. इफ़ यू इन्वेस्ट इन दीज काइंड्स ऑफ बॉन्ड यू आर गेटिंग अ रिबेट इन द टैक्स ऑल्सो. तो इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड क्या हुआ, जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज के अंदर अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं. नेक्स्ट इज फ्लोटिंग रेट. फ्लोटिंग रेट क्या होता है, फ्लेक्सिबल काइंड ऑफ रेट ऑफ इंटरेस्ट इन द मार्केट. एक होता है फिक्स, एक होता है फ्लोटिंग. फिक्स होता है कि जब फिक्स है रेट ऑफ इंटरेस्ट कि आफ्टर वन ईयर आफ्टर टू ईयर्स आपको यू आर गेटिंग अ दिस मच ऑफ इंटरेस्ट वेल इन्वेस्टिंग द मनी. और फ्लोटिंग होता है दैट कैन चेंज विद द मार्केट रेट, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ डिमांड एंड सप्लाई. क्या मार्केट रेट होगा उसके अकॉर्डिंग आपको वहाँ पे इंटरेस्ट और रिटर्न वहाँ पे मिलेगा. अ फ्लोटिंग रेट बॉन्ड अनलाइक द फिक्स रेट हैव अ वेरिएबल कूपन, दैट कूपन मीन्स वेरिएबल इंटरेस्ट रेट हो गया, दैट विल अल्टर थ्रू आउट द पीरियड अंटिल इट मैच्योर. यानी कि जब तक वो मैच्योर नहीं होता उसका जो इंटरेस्ट रेट है वो अल्टर होता रहेगा, दैट इज फ्लक्चुएटेड. दीज फ्लोटिंग रेट कूपन्स आर रीसेट यूजली एवरी क्वार्टर टू अ स्पेसिफिक अमाउंट ओवर अ रेफरेंस रेट. ये क्या होता है कि एवरी क्वार्टर हम उनको क्या करते हैं, रिसेट करते रहते हैं. वन ऑफ द मोस्ट कॉमन रेफरेंस रेट एट यूज एज अ बेसिस ऑफ अप्लाइंग फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट इन लंडन इंटरबैंक ऑफर रेट, ठीक है. तो लाइबर है जो वो फ्लोटिंग रेट इंटरेस्ट रेट को डिसाइड करता है, लंदन इंटरबैंक ऑफर रेट. इसी ढंग से वहाँ पे माइबोर है एंड साइबोर है. माइबोर हो गया मुंबई इंटरबैंक ऑफर रेट एंड साइबोर हो गया सिंगापुर इंटरबैंक ऑफर रेट. तो द रेट एट विच लार्ज बैंक लैंड टू ईच अदर. लाइबर क्या हो गया, एक ऐसा रेट जिसपे बैंक्स एक दूसरे को लोन दे रहे हैं. टिपिकली फ्लोटिंग रेट लोन विल कॉस्ट लेस देन द फिक्स रेट लोन. ये कह रहे हैं कि फ्लोटिंग रेट ज़्यादा कम कॉस्ट वहाँ पे आती है उसकी एज कंपेरिजन टू फिक्स रेट लोन, बिकॉज एवरी टाइम अकॉर्डिंग टू मार्केट रेट द रेट इज गोइंग टू चेंज, द इंटरेस्ट रेट इज गोइंग टू चेंज, दैट इज नॉट फिक्स.
अगर हम बात करते हैं म्यूनसिपल बॉन्ड्स की, हम यहाँ पे बात करेंगे म्यूनसिपल बॉन्ड एज पर द नेम, जो भी स्टेट एंड लोकल गवर्नमेंट्स हैं वो इन्हें इशू करती हैं इन डेट सिक्योरिटीज़ को, ठीक है। तो इसमें मेनली जो लोकल गवर्नमेंट्स की हम बात करेंगे, उन्हें फ़ंड चाहिए होता है पब्लिक वर्क के लिए, जैसे पार्क बनाना है, लाइब्रेरी बनाना है, ब्रिज है, रोड है, अदर इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो उसके लिए वो क्या करते हैं वहाँ पर बॉन्ड्स इशू कर देते हैं, ठीक है। तो इसे हम म्यूनसिपल बॉन्ड कहते हैं। लेकिन इसका एक मेन डिसएडवांटेज क्या रहेगा इज़ दैट दे कैरी लो इंटरेस्ट रेट कम्पेयर टू अदर टाइप ऑफ सिक्योरिटी। इनमें जो इंटरेस्ट रेट रहेगा वो बहुत ज़्यादा कम रहेगा एज कम्पेरिजन टू अदर सिक्योरिटी और अदर इंस्ट्रूमेंट्स। नाउ द रेगुलर इनकम बॉन्ड, एज पर द नेम रेगुलर इनकम बॉन्ड यानी कि इन्वेस्टर गेट अ रेगुलर इनकम वाइल स्पेंडिंग इन दीज काइंड ऑफ बॉन्ड्स, ठीक है। कई बार हमें होता है कि हमें फोर्टनाइटली, मंथली, क्वार्टरली, ठीक है, हमें वहाँ पे पेमेंट चाहिए होता है, रेगुलर इनकम चाहिए होता है। तो इस तरह के भी बॉन्ड है मार्केट में, हमें लॉन्ग टर्म नहीं चाहिए, हमें शॉर्ट टर्म चाहिए, यानी कि रेगुलर इनकम एनुअली, हाफ ईयरली। इट इज़ डिज़ाइन टू मीट द नीड ऑफ पीपल हु वॉन्ट, ये अलग अलग इन्वेस्टर्स के अकॉर्डिंग है। कई लोग कहते हैं कि हमें इनकम रेगुलरली चाहिए, कई लोग कहते हैं कि नहीं हमें इनकम नहीं चाहिए, हमें ग्रोथ चाहिए आफ्टर 10 ईयर्स, आफ्टर 5 ईयर्स। तो दैट इज़ डिपेंड अपॉन द इन्वेस्टर इंटरेस्ट कि व्हाट द इन्वेस्टर वांट। इफ दे वांट द रेगुलर इनकम देन दे शुड इन्वेस्ट इन द रेगुलर इनकम बॉन्ड्स। नेक्स्ट है रिटायरमेंट बॉन्ड, नाम से पता चलता है रिटायरमेंट बॉन्ड, दिस इज़ ऑल्सो न्यू फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। आजकल क्या हो गया, लोगों को रिटायरमेंट के बाद एक फ़ंड चाहिए होता है, तो वहाँ पे कई कंपनीज ने रिटायरमेंट बॉन्ड वहाँ पे इशू कर दिए। रिटायरमेंट बॉन्ड का मतलब क्या होता है कि यू गेट द फंड आफ्टर द रिटायरमेंट इन द फॉर्म ऑफ इंस्टॉलमेंट। देखो दीज रिटायरमेंट बॉन्ड क्या हुआ, दीज बॉन्ड्स आर इशू फॉर द पर्सन हु विश टू गेट द इंस्टॉलमेंट्स ऑफ फिक्स अमाउंट आफ्टर देयर रिटायरमेंट, यानी कि एवरी मंथ दे आर गेटिंग समथिंग फ्रॉम द कंपनी साइड, एंड इन्वेस्टर गेट द मंथली फिक्स अमाउंट आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ द वेटिंग पीरियड विच इज़ एट द ऑप्शन ऑफ द इन्वेस्टर। यानी कि मैंने अभी अपनी रिटायरमेंट बॉन्ड ले लिया तो आफ्टर 60 तो मुझे हर महीने वहाँ पे एक मंथली इंस्टॉलमेंट आने लग जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हो गया, मैंने अपने फेवर के लिए वहाँ पे एक स्कीम को यूज़ किया, और काफी सारी कंपनीज हैं जो रिटायरमेंट बॉन्ड मार्केट में इशू कर रही हैं एट प्रेजेंट। नेक्स्ट इज ग्रोथ बॉन्ड। ग्रोथ बॉन्ड क्या होता है, अभी मैंने पहले बताया था जब हमने रेगुलर इनकम की बात की, या तो हमें रेगुलर इनकम चाहिए और या हमें कैपिटल एप्रिसिएशन चाहिए। वी वांट ग्रोथ बट मेजोरिटी पीरियड इज़ लॉन्ग। तो ग्रोथ एंड इनकम फंड्स परस्यू बोथ कैपिटल एप्रिसिएशन एंड करंट इनकम, दोनों चीज़ आ गई। अगर हम ग्रोथ की बात करेंगे देन वी टॉक अबाउट द कैपिटल एप्रिसिएशन, यानी कि हमें कैपिटल बढ़ा हुआ चाहिए। इनकम बॉन्ड की बात करेंगे देन वी टॉक अबाउट द करंट इनकम की हम बात करते हैं, ऐसे डिविडेंड, इंटरेस्ट फ्रॉम बॉन्ड। तो दोनों तरह के बॉन्ड है मार्केट के अंदर, दैट इज़ डिपेंड अपॉन द इन्वेस्टर अवेयरनेस as well as the taste of the investor ki where he or she want to invest. Thank you. I hope you like the video. Please share and like the video and subscribe my channel so that you get all the notification of on time. Thank you. Thanks a lot.